चलो मम्मी मैं जा रहा हूँ, बाय। पैसे रख लिए? हाँ। स्कूटी की चाबी? हाँ रख ली। लंच? हाँ मम्मी लंच भी रख लिया। किताबें? ऑफ कोर्स मम्मी, बुक तो रखूंगा ही ना। चलो मैं जा रहा हूँ, बाय। हाँ बाय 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 बाय। अरे ये तो हेलमेट ही भूल गया, पुलिस वाले पकड़ेंगे तो चालान ही काट देंगे। लड़कियों से कटवाने तक तो ठीक था, लेकिन पुलिस से नहीं कटवाने दूंगी। अब मुझे ही कुछ करना होगा। मम्मी यहाँ क्या कर रही हो? अरे तू हेलमेट भूल गया था ना, वो ही देने आई हूँ। मम्मी यार। मेरी प्यारी